और दोस्तों खस्सी का चमड़ा है तो आज उसको बनाएंगे। तो चलिए दोस्तों, तेल भी गर्म हो गया और अब देगा खस्सी का चमड़ा दे। देखिए कैसे दिखता है काला काला। तो चलिए दोस्तों 5-10 मिनट ढक्कन दे दिए। आप देखते हैं छतरा से बन गया दोस्तों। आप उतारेगा तर ये देखिए। हेलो दोस्तों, आप सबको हमारा प्यार भरा गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी को फिर से और अपनी ब्लॉग्स में। और दोस्तों अभी सुबह के 8 बज रहा है और हम आए थे इधर दातुन लेने के लिए और नीम का दातुन भी नहीं मिला दोस्तों, तो इधर पुटूस का लेंगे। देखिए आप लोग क्या बोलते हैं, हम लोग तो पुटूस ही बोलते हैं ये, और बहुत जगह अलग अलग नाम से जानता है, तो हम लोग ज़्यादातर पुटूस ही बोलते हैं। तो उसी को दातुन लेंगे। और इधर इतना जंगल है, देख सकते हैं पूरा बांस का बागान है इधर। तो दातुन लेने के लिए आए हैं और आज बहुत धूप निकल के आ गया दोस्तों सुबह सुबह। देखिए आज, और गर्मी का सीजन भी आ गया ना, इसलिए जल्दी धूप निकल के आ जाता है। थोड़ा सा ठंडा लगता है सुबह, इसलिए स्वेटर पहने हैं अब। और चलो जाके देखते हैं रानी जी क्या करता है घर में, खाना बनाया कि नहीं। मुंह धोते हैं जल्दी, भूख भी बहुत लग रहा है। और देखिए आज का नज़ारा इतना साफ नज़ारा है, देखिए पूरा साफ किया हुआ है आज। और दोस्तों हम घर आ गए और देखिए इधर रानी जी खाना बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं आज? इधर देखिए आलू कटा हुआ दोस्तों, और इधर लोहा भी चढ़ा दिए हैं और खाना हो गया दोस्तों। इधर रखे हैं, हम लोग को दिखाते हैं। देखिए इधर हम लोग रखते हैं खाना। देखिए खाना बन गया है, तो इधर सभी सब्जी बनाएगा। चलो जल्दी बनाओ, भूख लग रहा है बहुत। और कितना छोटा छोटा कटा है दोस्तों, कैसे कटा है। आलू काटने में नहीं जानता है इसको। जल्दी बनाओ। और दोस्तों आज बहुत काम है हम दोनों का, तो जल्दी हम लोग खाएंगे और जाएंगे, काम करेंगे। थोड़ा बड़ा काम है, माटी लाना है दोस्तों उधर दूर से, तो आज वही काम करेंगे। और बाबू चला गया दोस्तों खेलने के लिए पूरी तरफ, तो अभी जाके देखते हैं किधर है बाबू, लेके आते हैं। हाँ बनाओ। तो दोस्तों हम जाते हैं, बाबू लेके आते हैं। सुबह में गया है खेलने के लिए, अभी तक नहीं आया है। जल्दी बनाओ, हम जाते हैं। तो दोस्तों अभी शाम के 5 बज रहा है और हम दोनों गए थे दोस्तों बाज़ार। तो बाज़ार से आ गए और बाज़ार से लेके आए हैं दोस्तों मटन है दोस्तों। ये है खस्सी का चमड़ा ना। हाँ दोस्तों खस्सी का चमड़ा है, तो आज उसको बनाएंगे। और इधर देखिए आग भी धरा लिए और इधर सब रेडी कर दिए। इधर हल्दी मसाला मिर्चा सब पिसा हुआ है। और प्याज लाना भूल गए दोस्तों, प्याज नहीं लाया, तो ऐसे आज बनाएंगे बिना प्याज से। चलो चढ़ाए। और देखिए इधर लोहा चढ़ा दिए। मटन नहीं मिला दोस्तों, इसलिए चमड़ा ले लिए। चलो इसको खाएंगे आज। और दोपहर का खाना नहीं खाया दोस्तों, तो भूख लग रहा है, तो आज जल्दी इसलिए बना रहे हैं। तो पहले सब्जी रेडी कर रहे हैं, बाद में खाना बनाएंगे। चलो तेल लाइए तेल। और ये है दोस्तों मसल का पानी, मिर्चाई का पानी है ना, मिर्चाई का पानी है। और तेल लाए हैं पॉलिथीन में, तो उसी को डाल लेते हैं। देखिए इतना सारा तेल दे दिया।
तो चलिए दोस्तों, तेल भी गर्म हो गया और अब देगा चमड़ा, खस्सी का चमड़ा दे। देखिए कैसे दिखता है, काला काला चमड़ी, चमड़ी और थोड़ा सा भूटी है दोस्तों। और इधर नमक काट रहा है पॉलिथीन को। ये वाला नमक कोटा में मिला है दोस्तों, बहुत सारा है, तो इसे तो हम लोग खाते हैं कोटा वाला, कंट्रोल वाला। और बाबू चला गया दोस्तों खेलने के लिए बाहर, तब तक हम दोनों जल्दी बना लेते हैं। आएगा तो रोने लगेगा, तो जल्दी बनाएंगे। और वो भी हल्दी लगा रहा है, देखिए हल्दी। ये क्या है, मसाला, धनिया। इसको कब देगा, इसको पानी। चलो मरचा पिसा हुआ मरचा दे देते हैं, लाल मरचा। तो चले दोस्तों, थोड़ा सा पानी दे देते हैं और तेल मसाला लगा लिया सब, और पानी दे दिए और अब थोड़ा सा ढक्कन लेगा ना, ढक्कन दे। चलिए 5-10 मिनट ढक्कन दे देते हैं। तो चलिए दोस्तों 5-10 मिनट ढक्कन दे दिए, आप देखते हैं। उठाओ, ये देखिए बहुत टेस्टी महक रहा है, टेस्टी टेस्टी मटन, टेस्टी मटन। झोर देगा, झोर। सब पानी, उसका पानी को खत्म देते हैं, फिर झोर दे देंगे दोस्तों। अब देता है इस पानी, झोर, पूरा पानी हो गया ज्यादा। देखिए कितना झोर, झोर ज्यादा हो गया दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, खस्सी का चमड़ा अच्छा तरह से बांध के रेडी हो गया। देखिए, चलो दिखाइए, देखिए ये अच्छा तरह से बन गया दोस्तों। आप उतारेगा, उतारो। ये देखिए। और दोस्तों अभी आप खाना बनाएंगे, सब्जी तो बना लिए, और आज का वीडियो यहीं पर रखते हैं दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो कर दो लाइक और चैनल कर दो सब्सक्राइब। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं किसी अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।